एक नन्हा शरारती बंदर जंगल में रहता था। उसका सपना था मुझे भी किंग कॉन्ग बनना है। एक दिन उसे एक चमकता हुआ केला एक गुफा में मिलता है। जैसे ही वो केला खाता है, उसका शरीर बड़ा होने लगता है। पहले दुगना, फिर 10 गुना। अब वो बन चुका था जंगल का विशालकाय बंदर। लेकिन दिल से अब भी वही मस्तीखोर। अब गिरे पेड़ उठाता है, जानवरों की मदद करता है और शिकारी आते ही गरज कर उस शिकारी को भागा देता है। जंगल के जानवर उसे खुशी से पुकारते हैं। किंग कॉन्ग जूनियर पर किसी ने इस बंदर के लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।